हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू एंड वेलकम बैक आवर ऑनलाइन क्लास मैथ्स 8th स्टैंडर्ड। स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू कंटिन्यू आवर 10th चैप्टर, दैट इज द आवर टाइम एंड वर्क। स्टूडेंट्स, इन प्रीवियस क्लासेस ऑलरेडी यू हैव डिस्कस्ड अबाउट दैट, हाउ दैट वर्क टाइम एंड वर्क प्रॉब्लम, सम प्रॉब्लम्स वी हैव डिस्कस्ड। बट स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द पाइप एंड सिस्टम। व्हाट इज दैट सिस्टम? दैट इज द मेन मी टैंक। ओके, यू हैव सीन दैट, you know, for you are using the daily water, that for you are keeping that tank on the terrace. Okay, so in the pipe also, through that pipe also we are pouring that water into the water tank or system. So for that there are some rules are there, friends, to related this to solving the problems. Some rules are there. If you remember that rules, it is very easy to solve the problems. Okay, this pipe and systems related problems, you have to follow the some rules. It is very easy to do that if you will follow the some rules. So see that, friends, I have written that some rules, general rules for solving problems related to the pipe and systems. If the pipe, some pipes are opening, some pipes are inlet pipes and outlet pipes, for that how much time taking, for that related problems there are some general rules are there. If a pipe fills a tank or system in x hour, कितना टाइम लग रहे हैं एक इनलेट का पाइप को, जो इनलेट होता है, एंट्री होता है जो पाइप को, वो पाइप को कितना टाइम लग रहा है, x hour, जितना भी टाइम लग रहे हैं, then the part of tank or system filled in 1 hour is called 1/x। मतलब जब एक टैंक है, इधर का पानी हम दे रहे ये पाइप में, what we are doing, suppose water is coming to here, it takes suppose 5 hours, how much time taken, 5 hours taken to complete to fill this tank. Okay, to complete for 5 hours time taken, that telling then the part of tank system in 1 hour, 1 hour pe kitna fill hua, matlab usko total kitna parts banana hai, 5 parts, so 1/5, ठीक है। और द वर्क डन बाय इनलेट इन 1 आवर इज इक्वल टू 1/x, कितना काम हुआ वो तू पूछेंगे। सो ये जो टैंक है, ये टोटल फिल्ड करने के लिए कितना पार्ट्स होगा, 5 पार्ट्स, मतलब 1 पार्ट ओनली कंप्लीट हुआ वाटर विदिन 1 आवर, 2 आवर पे ये कंप्लीट होता, 3 आवर पे ये होता, 4 आवर पे ये होता, 5 आवर पे टोटल फिल्ड होता। तो दैट्स व्हाई व्हाट यू हैव टू डू, 1 आवर कितना कंप्लीट हुआ ना, 1 आवर 1/5 कंप्लीट। वो पूछेंगे 3 आवर में कितना होगा, 3/5, क्योंकि 3 पार्ट्स में कंप्लीट होता है, टोटल 5 पार्ट्स, ठीक है। सो दिस इज अबाउट दैट रूल्स। सेकंड, इफ ए पाइप इज एम्प्टाइज ए फुल टैंक इन y आवर्स, देन पार्ट ऑफ टैंक एम्प्टाइड इन 1 आवर इज 1/y, कितने पार्ट्स एम्प्टाइड करा, मतलब रिमूव किया। सपोज ए फुल वाटर है, इफ यू रिमूव दिस, सो how much water entered in 1 hour, if suppose 7 hours it is completing, then 1/7, that means 1/7 parts it will be, theek hai। so how much work it have done, that 1/7 it is, okay, like that 1/y, if y hours taking, then it will be 1/y hours, theek hai। so now friends, I have written that one example here, friends, you see that how like I am doing, you should follow this। On example 1, a pipe can fill a system in 5 hours. एक through a pipe, if will start, कितना time लग रहे? 5 hours में वो tank full कर देते। The system can be emptied by an outlet pipe in 6 hours. और क्या होता? जब हमें दूसरा pipe में निकाल देते वो total पानी, तो total full of water of a tank can finish, can emptied by within the 6 hours, that means 6 hours they can, it can finish, it can complete out the waters. How much time will it take, kitna time lagega to fill the system full hone ke liye, if both pipes are open together, dono pipe jab start hoga, ek pipe mein pani ja rahe hai, ek pipe mein pani aa rahe hai, to dono pipe at a time, ek हमें उसको बंद करके खोलेंगे तो उसको 5 आवर लग रहे,
उसको बंद करके उसको खोल देंगे तो 6 आवर पर टोटल पानी एम्प्टेड कर दे रहे। लेकिन दोनों एट ए टाइम स्टार्ट करेंगे, ये ओपन हो जाता कंटिन्यू पानी जा रहे बाहर को और ये इनलेट बोले मतलब इनसेट को आ रहे हैं, तो एट ए टाइम करेंगे तो कुछ पानी जा रहे तो थोड़ा थोड़ा पानी बैलेंस रह जाता, तो इसलिए क्योंकि ये 5 घंटा में कंप्लीट कर रहे हैं तो 1 आवर का डिफरेंस रहता, तो इसीलिए ये क्या होता पानी थोड़ा इधर रह जाता, ये स्पीड ज़्यादा है तो इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी रह कर कंप्लीट होता। तो कितने टाइम लगेगा कंप्लीट होने के लिए, ठीक है ये स्पीड स्लो रहता क्योंकि 6 आवर्स लग रहे कंप्लीट रिमूव करने का, ये 5 आवर्स में कंप्लीट कर देते, ये सिक्स आवर होगा तो पानी कुछ नहीं रहेगा, फुल अप नहीं होगा क्योंकि ये जितना एंट्री करेंगे उतना वो रिमूव कर देंगे, ठीक है। लेकिन ये 5 घंटा में कंप्लीट कर रहे हैं मतलब ये स्पीड ज़्यादा है तो इसीलिए थोड़ा पानी इधर रह जाएगा बच जाएगा, इट विल बी बैलेंस। सो 1 आवर में कितना बैलेंस हो रहे, फिर 2 आवर में कितना बैलेंस होगा, तो टोटल कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम लगेगा, हाउ मच टाइम इट नीड्स इट विल टेक टू फिल इट। ओके लेट अस डिस्कस फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल डू दैट सॉल्व दिस प्रॉब्लम्स। सो ए पाइप कैन द इनलेट पाइप सॉल्यूशन, व्हाट वी कैन राइट दैट फ्रेंड्स, द इनलेट पाइप कैन फिल ए सिस्टम इन हाउ मेनी आवर्स, इन 5 आवर्स, ठीक है। 5 आवर्स में वो कंप्लीट कर रहे फिलअप कर रहे हैं, ओके तो 1 आवर पे कितना कंप्लीट कर रहे हैं, द इनलेट पाइप कैन फिल ए सिस्टम इन 1 आवर, इन 1 आवर इज इक्वल टू हाउ मच, 1/5 पार्ट्स कैन कंप्लीट, तो उसको करेंगे तो 1/5 पार्ट्स कैन कंप्लीट दिस विद इन 1 आवर, ठीक है। नेक्स्ट द आउटलेट पाइप कैन बी एम्प्टेड इन हाउ मच, इन 6 आवर्स, ओके तो द आउटलेट पाइप कैन बी एम्प्टेड इन 1 आवर, कितना होता 1/6 होता, ठीक है। द वाटर कैन फिल इन सिस्टम इन 1 आवर इज इक्वल टू कितना पानी रहेगा उस एक आवर होगा तो 1 आवर पे ना हम क्या करेंगे 1/5 - 1/6 इज इक्वल टू ये होगा कितना 36 - 5 इज इक्वल टू 1/30 grams, ओके। सो द सिस्टम कैन बी फील्ड इन हाउ मच 1/130 इज इक्वल टू 30 आवर्स, हेंस द सिस्टम कैन बी फील्ड इन 30 आवर्स, ओके। सो 30 आवर्स के बाद में वो क्या होगा वो पानी पूरा टैंक फिल हो जाएगा, ओके स्टूडेंट्स। थैंक यू ऑल ऑफ यू, हैव अ नाइस डे। नेक्स्ट वी हैव टू डिस्कस अबाउट दैट एक्सरसाइज पार्ट ऑफ सम प्रॉब्लम्स। थैंक यू।